अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख सकते हैं वीडियो में आज हमारे पास एक वॉशिंग मशीन की मोटर है जिसकी लीडें ख़राब हो गई थी। हमने उनको ठीक किया है। अब हम वॉशिंग मशीन की मोटर को फिट करने जा रहे हैं। फिट करने के बाद अब फिर हम इसको चलाएंगे। आप लोग देख सकते हैं हमने एक प्लेट ले ली है जिसमें लीडें गुजारने के लिए सुराख रखा हुआ है। इस सुराख में से हम लीडों की तारें गुजारने के बाद ये जो स्टेटर है इस प्लेट में रख देंगे। स्टेटर को इस प्लेट में फिटिंग करके रख देंगे। ये एक सिल्वर की मोटर है। ये 36 सलाट की मोटर है। ये लीडें हमने खुद निकाली हैं। पहले वाली लीडें ख़राब हो गई थी जिनको हमने तब्दील किया है। इनके जोड़ वगैरह नए लगाए हैं। अब आप देख सकते हैं हमने रोटर वाला जो प्लेट है हमने वो उठा ली है। अब हम इसको स्टेटर के अंदर गुजारने के बाद फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने से पहले हम इसका लेवल ठीक करेंगे। उसके बाद हम पेच वगैरह लगाएंगे। प्लेटों के अंदर रोटर का लेवल ठीक रखना पड़ता है जिससे मोटर आसानी के साथ वर्क कर सकती है। हम अब एक पेचकस की मदद से इसके जो 4 पेच लगे हुए हैं, मोटर की साइडों पर 4 पेच लगे हुए हैं, पेच लगाएंगे। हमारी मोटर की फिटिंग का काम मुकम्मल हो गया है। अब हम इसको चलाकर चेक करेंगे कि जो काम हमने किया है ठीक है या नहीं। इंशाल्लाह हमारा काम ठीक होगा, आप लोगों को पसंद आएगा। आप घर पर बैठकर भी इस काम को कर सकते हैं। ये जो 2 लाल कलर की तारें हैं, ये तारें हमने कैपेसिटर के लिए निकाली हैं और जो एक ब्लैक कलर की तार है वो तार हमारी स्पीड के लिए है। आप लोग देख सकते हैं हमने कैपेसिटर की तारों को लगा लिया है। अब हम सीरीज का लीड लगाएंगे। लगाने के बाद हम आपको दिखाएंगे गोया जो काम हमने किया है वो ठीक है। ये देखें हमारे मोटर जो हमने बनाई है वो हमारा काम ठीक है। ये देख लें, एक तार कैपेसिटर के वाली तार के साथ एक स्पीड के साथ मोटर रनिंग कर रही है। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।